Very good morning from Birbaling. It's the last day of my Good Friday Easter long weekend here, and tomorrow I have to get back to reality. It's a beautiful day here. A lot of gliders are taking off in front of me and landing just, you know, behind my back. So I thought, instead of exploring those places jo already bahut sare creators ne YouTube par dal rakhi hai, I should talk about a very important topic that is very close to my heart, and that is something jo main sabko bolta hu karne ke liye, solo traveling. So in this video I'm going to share 5 points from my experience that why you should definitely travel solo and why traveling solo will change your life. So we'll go to 5 different places in Birbaling, you know, we'll sit at 5 different places with good view and, you know, just beautiful ambience, and we'll talk about each of the 5 points in detail. And I promise you, after finishing this video, you won't be able to stop yourself to plan your very first solo trip. Let's go. Very first point is to find yourself. In life, sometimes it happens that you feel lost or you go through an existential crisis that breaks you down, and you know, you just don't know what to do. It is a very bad state. It happens with all of us, I'm very sure. In that mode, in that phase, if you will travel solo, you know, believe me, it will help you find yourself. It will help you to regain what you have lost. Because, you know, in 360 landscapes ko dekhte hue jo abhi mere piche hain, ya fir udte hue, ya fir, यू नो, इन खुले खेतों में घूमते हुए, या फिर इस शांति में, या फिर इस सुकून के साथ में, ना आपको पता भी नहीं चलेगा कब आप अपना खोया हुआ हिस्सा वापस पा जाओगे. एंड व्हेन यू हैव दैट बैक, इट फील्स ब्यूटीफुल. टॉक अबाउट द सेकंड पॉइंट, अभी मैं बैठा हूँ एक पेड़ के नीचे, मेरे पीछे बहुत सारे खूबसूरत फूल हैं. एंड द सेकंड पॉइंट इज टू आंसर ऑल द अनआंसर्ड क्वेश्चंस. Sometimes in life, sometimes क्या यार, बहुत often सबके साथ होता है ये. There are a lot of questions that are inside our head, all around us, जिसका हमको जवाब नहीं पता होता. हम ढूंढना चाह रहे हैं लेकिन हमें जवाब मिल ही नहीं रहा है. It could be personal, professional, you know, your relationship, finances, could be, you know, anything. We are trying very hard, we are talking to people, but we are not able to find answers to all those unanswered questions. Best thing you can do at that time, just come to mountains, you know, be at some isolated place. Don't go to Manali, don't go to Kasol, you know, kisi shant jagah pe jao jahan pe dur dur tak aapko apne alawa koi dikhai na de. It should be very less crowded. Sit there, have tea, soak in the views, look at the sunset, look at the sun rising, and you know, believe me, apne aap aapko har us adhure sawal ka jawab mil jayega jo aap dhoondna cha rahe ho. Bahut mehnat kar rahe the par nahi mil pa raha tha. Trust me, it will work. तो आपने अपने आप को ढूंढ लिया है, आपने बहुत सारे नज़ारे देख लिए हैं, आपने अपने सवालों के जवाब भी ढूंढ लिए हैं. नाउ व्हाट, नाउ कम्स माय थर्ड पॉइंट, टू एक्सप्लोर योरसेल्फ. हम सबके अंदर ना इतनी सुपर पावर्स छुपी हुई हैं जो हमें खुद नहीं पता होती, क्योंकि हम हमेशा अपने आप को अंडर एस्टिमेट करते हैं. वी डोंट अप्रिशिएट आर सेल्फ, वी डोंट ट्राई टू एक्सप्लोर आर सेल्फ. बिलीव मी, व्हेन यू विल ट्रैवल सोलो, आपको अपने बारे में ऐसी ऐसी चीज़ें पता चलेंगी जो आप खुद कहोगे, अरे यार मैं ये भी कर सकता हूँ, मैं ऐसा भी हूँ, मैं ऐसा भी हो सकता हूँ. यू विल बी शॉक्ड एंड यू विल बी अमेज्ड कि हाउ अमेजिंग यू आर. एंड यू नो, इन ऑल दीज ईयर्स, ऑल दीज डेज, यू आर लेटिंग योर सेल्फ डाउन. व्हेन यू विल ट्रैवल सोलो, यू विल मीट न्यू पीपल, यू विल गो ऑन अनएक्सप्लोर्ड वेज. लाइक अभी मैं बिल्कुल एक बीच खेत में खड़ा हुआ हूँ, मुझे नहीं पता मैं यहाँ से कहाँ से आया था. आई बिलीव यहाँ से आया था, और मुझे नहीं पता सही एग्जैक्ट रास्ता ऊपर जाने कहाँ से, क्योंकि मैं इधर उधर भटकता हुआ आ रहा हूँ. बट या, इन दिस प्रोसेस यू एक्सप्लोर योर सेल्फ, यू ट्राई टू फाइंड द रियल यू, यू नो, यू ट्राई टू फाइंड आउट योर हिडन कैपेबिलिटीज, योर हिडन सुपर पावर्स. एंड व्हेन यू विल हैव दोस, लाइफ विल बी ब्यूटीफुल. गिव इट अ ट्राई. सो अब मैं आपको थोड़े ओपन ग्राउंड में लेके आया हूँ, क्योंकि मैं आपसे बहुत ओपन और बड़ी बात करने वाला हूँ. Fourth point is to gain confidence. I was never this way. अगर मैं आज से 5-6-7 साल पहले देखूं, या travel करना शुरू करने से पहले देखूं, I was never this confident. मुझे आज भी याद है, I used to stammer in school.
मैं डरता था जब टीचर मुझको बोलती थी कि अब तुम्हारा रीडिंग का नंबर आएगा. यू नो वी यूज टू प्रैक्टिस इन एडवांस कि अच्छा पांच पैराग्राफ है, मेरा नंबर फोर्थ है, तो मुझे ये पैराग्राफ पढ़ना होगा, तो मैं पहले से इसको रट के रखता हूँ ताकि मुझे दिक्कत ना हो बोलने में. बिलीव मी, वॉट एवर आई हैव इन माई लाइफ राइट नाउ, वॉट एवर आई एम, वॉट एवर आई हैव अचीव्ड, इट इज ऑल बिकॉज ऑफ ट्रैवल. ट्रैवल हैज गिवन मी अ लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस इन लाइफ. क्योंकि जब आप अपना बैग पैक करके बिना अपने मम्मी पापा, बिना अपने पार्टनर, बिना अपने दोस्त के साथ में पहाड़ों पे आओगे ना, आप फंसोगे. चार तरीके की सिचुएशन में फंसोगे. ओके, यू विल फेस अ लॉट ऑफ डिफिकल्टीज एंड चैलेंजेस. आपकी बस छूटेगी, आपकी ट्रेन छूटेगी, आपको होटल वाला चेक इन देने से मना कर देगा. ये सब मिला के ना आपके अंदर ऐसा कॉन्फिडेंस भरेगा, बिलीव मी. सिर्फ एक ट्रिप की बात है, सिर्फ एक ट्रिप की. पहले ट्रिप जिस दिन करके आओगे ना अकेले, अपने बैग के साथ, अपने एक्सपीरियंसेस के साथ में, यू विल बी अ कम्प्लीटली न्यू इंडिविजुअल. आई एम नॉट सेइंग कि आपको लाइफ में लोगों की जरूरत नहीं होनी चाहिए, बट आप किसी पर डिपेंडेंट नहीं रहोगे यार. यू विल बिकम दैट मच कॉन्फिडेंट. गिव इट अ ट्राई. पॉइंट नंबर 5 गाइस, एंड दिस इज माय फेवरेट पॉइंट, यू आर फ्री टू डू व्हाटएवर यू वांट टू डू. जैसे मेरा मन कर रहा है कि मैं अभी उस दूर मार्केट से अलग हटके यहाँ पर आना चाहता हूँ, इन खेतों में घूमना चाहता हूँ, तो मैं घूम सकता हूँ. मुझे अपने दोस्त की अलाउंस की, परमिशन की ज़रूरत नहीं है. ये मेरा ग्रुप ये नहीं बोल सकता, नो ब्रो हमको मार्केट में बैठना है, हमको कैफे में बैठ के पिज्ज़ा खाना है. आई वॉन्ट टू गो टू दिस खेत, आई कैन कम टू दिस खेत, आई वॉन्ट स्पेंड हेयर 2 hours, आई कैन डू दैट. सो या, दिस इज़ माई फेवरेट पॉइंट, यू फ्री टू डू वॉट यू वॉन्ट टू डू. आप बोलोगे भाई पांच पॉइंट की बात थी, पांच पॉइंट आपने बता दिए, नाउ व्हाट, नाउ आई हैव अ बोनस पॉइंट फॉर यू, द सिक्स्थ वन. एंड टू टेल दिस, आई एम एट अ प्लेस वेयर आई हैव अ लॉट ऑफ पीपल अराउंड मी. इट्स द लैंडिंग साइट ऑफ बीर बिलिंग, यू कैन सी आई हैव अ लॉट ऑफ पीपल अराउंड मी. बट सबकी लाइफ में इतने लोग नहीं होते दोस्त, बहुत से लोग बहुत अकेले भी होते हैं, एंड दे फाइंड इट वेरी हार्ड टू मेक न्यू फ्रेंड्स और टू डेवलप विद न्यू पीपल. फॉर दोस्त सोलो ट्रैवल इज द बेस्ट. कम टू माउंटेन्स, stay in hostels, you will meet a lot of fellow travelers like you who also travel solo. आपके ऐसे दोस्त बनेंगे जो शायद आपके शहर स्कूल वाले दोस्त आपसे अलग हो जाएं, बट ये यहाँ बने हुए रिश्ते यार सालों साल तक चलते हैं. आई कैन स्टिल कोट आई मेट अ लॉट ऑफ पीपल वाइल ट्रैवलिंग. मैं एक नाम ले भी देता हूँ, मनीष, ही इज फ्रॉम कोटा. वी मेट इन 2019 इन त्रियुंद. आज तक वी आर वेरी क्लोज, वी आर वेरी क्लोज फ्रेंड्स, एंड ही इज लाइक वन ऑफ द बेस्ट गाय आई टॉक टू. So just give it a try. अगर आप अकेले हो, you don't have a lot of people in your life, come to mountains, come to beaches, go wherever you want, go solo, stay in hostels, and you know, you won't be alone anymore.